ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. متفق عليه. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. محترم ديني بھائیو، بزرگو، نوجوانو، ہمارے لیے یہ سعادت مندی ہے کہ ہم آپ کے بیچ میں حاضر ہو کر کے قرآن و حدیث کی تعلیمات کو سننے اور سنانے کا موقع حاصل فرما رہے ہیں. سب سے پہلے میں شکر گزار ہوں اللہ تبارک تعالیٰ کا کہ جس رب الجلال نے ہمیں آپ کے بیچ میں آ کر اور قرآن و حدیث کی باتوں کو پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائی. پھر میں شکر گزار ہوں دعوی سینٹر راکہ کے ذمہ داران کا اور عزیزم شیخ پرویز عالم عبدالحلیم مدنی حفظہ اللہ کا کہ جنہوں نے یہاں کے مسئولین اور یہاں کے ذمہ داروں سے رابطہ کر کے اور مستفسر کو آپ کے سامنے آ کر کے قرآن و حدیث کی روشنی میں چند باتیں پیش کرنے کی دعوت دی. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ جس طریقے سے ہم اس مجلس میں قرآن و حدیث کی تعلیمات کو سننے کے لیے اکٹھا ہوئے ہیں، کل جب ہماری موت ہو میدان محشر میں اللہ تبارک تعالیٰ کے سامنے ہم پیش کیے جائیں، اللہ تبارک تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو ہماری سیئیات اور گناہوں کی مغفرت فرماتے ہوئے ہمیں جنت الفردوس میں ایک ساتھ اکٹھا کرے. محترم سامعین کرام، آج کے اس درس کا جو موضوع ہے جس کو آپ سن ہی چکے ہیں، ماہ رجب بدعات کے گھیرے میں. میرے دینی بھائیو، ایک انسان، ایک مومن اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے کوئی بھی عمل صالح، کوئی بھی نیک کام جسے وہ انجام دیتا ہے، اس نیک عمل کی قبولیت کے لیے اس عمل کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں مقبول ہونے کے لیے دو چیزوں کا ہونا بہت ضروری ہے. اس میں سے ایک چیز کا الاخلاص، کہ انسان کا وہ عمل، وہ عبادت، وہ نیکی اللہ کی خوشنودی کے لیے کی جا رہی ہو، اور دوسری چیز یہ ہے انسان کا وہ عمل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع کرتے ہوئے کی جائے. آج اس ماہ رجب
जिससे हम गुजर रहे हैं, हमारे कितने ऐसे भाई हैं, कलमा गो हैं, मोमिन हैं, इस्लामी घराने में पैदा हुए हैं, नाम अब्दुल्ला, इब्राहिम, इस्माइल, खदीजा, आयशा, सुमैया है, लेकिन इस माह रजब में चंद ऐसे आमाल अंजाम देते हैं और वो ये आमाल इसलिए अंजाम देते हैं कि उनका मकसद ये होता है कि ये अमल जो हम कर रहे हैं इसके करने पर हमें अल्लाह ताला के यहाँ अजर व सवाब मिलेगा। और ये चीजें हमारे लिए जन्नत में जाने का सबब बनेंगी और हमें जहन्नम के अजाब से निजात का सबब बनेंगी। लेकिन जैसा कि मैंने तनहीद के तौर पर बयान किया कि इंसान का कोई भी अमल उसी वक्त इंदल्लाह मकबूल होगा, कबूल होगा, जब वो अमल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक। अगर आप कुतुबे हदीस को पढ़ेंगे और कुतुबे हदीस से पहले आप कुरान करीम कुछ बाब पढ़ेंगे तो अल्लाह तबारक ताला ने फरमाया इन इद्दत शुहूर इंदल्लाह इतना शहरन फी किताबिल्लाह यौम खलक السماوات والارض منها اربعه حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن انفسكم। जिस दिन से अल्लाह ताला ने जमीन और आसमान को पैदा फरमाया है, महीनों की तादाद कुल 12 है और यही ठीक दिन है और इन 12 महीनों में 4 महीने हुरमत के हैं, तो तुम इन महीनों में जुल्म और ज्यादती न करो। वो 4 महीने हुरमत के कौन हैं? जुल्कादा, जुल्हिज्जा, मुहर्रम और रजब, जिसकी वजाहत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में फरमाई। तो ये माह रजब जिस महीने से हम गुजर रहे हैं ये उन 4 महीनों में से एक महीना है जिसे हुरमत का महीना कहा जाता है कि जिस महीने में कत्लो कताल, खूनेजी, जुल्म और ज्यादती, इन चीजों को अल्लाह ताला ने हराम करार दिया है। और ये ऐसे महीने थे कि इन महीनों की हुरमत का लिहाज जमाने जाहिलियत में इस्लाम की आमद से पहले कुफार भी किया करते थे। वरना आप कुतुबे हदीस को पढ़ डालें, सलफ की किताबों को आप पढ़ डालें, आपको इस फजीलत के अलावा कोई और चीज या किसी खास अमल के करने का सबूत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी भी सही हदीस से नहीं मिलता। और इसीलिए अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुम अल इस्लाम दीना। सूरह मायदा की आयत नंबर 3 अल्लाह तआला ने इरशाद फरमाया अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, आज के दिन तुम्हारे लिए मैंने दीन को मुकम्मल फरमा दिया। किसको अल्लाह तआला मुखातिब कर रहा है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दीन मुकम्मल हो गया। वअतममतु अलैकुम निअमती, और अपनी नेमत को भी मैंने मुकम्मल कर दिया। वरदीतु लकुमुल इस्लाम दीना, और तुम्हारे लिए जिस चीज को मैंने दीन के तौर पर पसंद फरमाया है वो दीन दीनी इस्लाम। 1400 साल पहले ये दीन मुकम्मल हो चुका। अब एक चीज जो मुकम्मल हो गई, अब उसके अंदर अगर आज का एक नाम निहार मुसलमान किसी चीज को सवाब की गरज से, नेकी की गरज से अगर वो करता है तो इसी चीज का नाम क्या है? हिजाज है। अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन अहदथ फी अम्रिना हादा मा लैस मिन्हु फहु रद्द। जिस किसी इंसान ने हमारे इस दीन में किसी नई चीज का ईजाद किया फहु रद्द, तो ऐसे इंसान का वो अमल मर्दूद है, अल्लाह के यहाँ काबिले कबूल नहीं है। मालूम ये हुआ कि दीन के अंदर कोई भी चीज जिसे एक इंसान सवाब समझ करके, नेकी समझ करके कर रहा है, लेकिन अगर उस अमल के करने पर
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुहर नहीं लगी हुई है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो अमल नहीं किया है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस अमल के करने का हुक्म नहीं दिया है, या वो अमल आपके सामने किया गया हो और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खामोशी का इजहार किया हो, अगर ये चीज नहीं है तो वो अमल कितना ही प्यारा हो, कितना ही महबूब हो, कितना ही अच्छा हो, वो अमल अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल नहीं हो सकता। तो वो बिदअतें जो इस माह रजब में अंजाम दी जाती हैं, उसमें से एक बिदअत है सलात रगाइब। सलात रगाइब ये नमाज रजब के महीने में पहले हफ्ते में जो जुमेरात पड़ती है, जुमेरात को इंसान रोजा रखता है और जुमा को मगरिब और ऐशा के बीच में ये 12 रकात नमाज पढ़ी जाती है। क्या ये 12 रकात नमाज पढ़ी जाती है? और इस नमाज की बिदअत, इस नमाज जो बिदअत है, इसका ईजाद 4वीं सदी हिजरी में हुआ। इस नमाज के पढ़ने की जो अजर व सवाब बयान की जाती है वो ये है कि जो इंसान ये 12 रकात नमाज, जिसे सलात रगाइब के नाम से जाना जाता है, इंसान पढ़ता है तो उसके गुनाह अगर समंदर के झाग के बराबर हों, दरख्त के पत्तों के बराबर हों, उसके तमाम गुनाह माफ कर दिए जाते हैं और वो अपने घर वालों के 700 अफराद के बारे में क़यामत के दिन सिफारिश करेगा। यह हदीस क्या है, मौजू है, अल्लामा इब्न जौज़ी रहमहुल्लाह ने इसे अपनी किताब अल मौज़ूआत के अंदर जिक्र किया कि हदीस मन घड़त है, गढ़ी हुई हदीस है, ये हदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सही तौर पर साबित नहीं है। इसे क्या कहते हैं, बिदअत। इंसान नमाज पढ़ रहा है, एक इंसान कह सकता है वाह जनाब मौलाना, नमाज पढ़ने को भी आप गलत काम कर रहे हैं कि इंसान नमाज पढ़ रहा है और उस नमाज के पढ़ने पर गुनहगार होगा। जी क्यों गुनहगार होगा, इसलिए कि इस नमाज को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं पढ़ा है, आपके सहाबे इकराम ने नहीं पढ़ा है, ताबईन ने, तबा ताबईन ने, सलफ ने नहीं पढ़ा है। इस नमाज का वजूद और इस नमाज का सबूत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी भी सही हदीस से साबित नहीं है। इसलिए अगर एक इंसान इस नमाज को पढ़ेगा, गरचे उसकी नीयत यह है कि अल्लाह की खुशनुदी हासिल हो, अल्लाह ताला उसके गुनाहों की मगफरत फरमा दे, अल्लाह ताला उसे जहन्नम के अजाब से बचा ले, नीयत उसकी खालिस है कि नमाज अल्लाह के लिए पढ़ रहा है, लेकिन वह नमाज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुखालिफ है, आपसे साबित नहीं है, इसलिए उस नमाज के पढ़ने पर वो गुनहगार होगा और इसी चीज का नाम क्या है, बिदअत है। इसी तरीके से इस माह रजब में एक बिदअत जो और अंजाम दी जाती है वो ये है कि रजबी उम्रे का अहतमाम करना। आजकल आप लोग टेलीविजन आप देखते होंगे, बाहर से दूसरे ममालिक से उमरा करने वालों की तादाद आए दिन बढ़ रही है और जहमा हो रहा है, भीड़ ज्यादा हो रही है। क्यों, इसलिए कुछ ऐसे लोग हैं जिनके ये एतकादात हैं, जिनकी ये फिक्र है, जिनकी ये सोच है कि रजब के महीने में जो उमरा अदा किया जाए उस उमरे का सवाब बनिस्बत दूसरे महीनों के कहीं ज्यादा। जबकि आप सही बुखारी के अंदर अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने यह नकीर की है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो उम्रे किए उसमें से कोई ऐसा उम्रा नहीं है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रजब के महीने में उम्रा किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रजब के महीने में उम्रा किया ही नहीं, और अगर किसी महीने के उम्रे की अगर दूसरे महीनों पर फजीलत है तो सही बुखारी की हदीस अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि उम्रतुन फी रमजान तअदिलु हज्जतम मई, रमजान में जो उम्रा किया जाए उस उम्रा का सवाब मेरे साथ हज करने के बराबर है। तो किस महीने की उम्रे की फजीलत है, रमजान के महीने की, बाकी और महीनों की उम्रे की कोई खास फजीलत नहीं है। जैसा कि बहुत से लोग
रजबी उम्रे का अहतमाम करते हैं, इस महीने में खास तौर से उम्रा का अहतमाम करते हैं। तो अगर एक इंसान ये एतकार और ये फिक्र लेके उम्रा करने के लिए इस रजब के महीने में जा रहा है, इस रजब के महीने में जो हम उम्रा करेंगे इसका सवाब बनिस्बत दूसरे महीनों की उम्र से ज्यादा है, तो ये चीज क्या है? गलत है, ये चीज बिदअत है। हाँ, एक इंसान है कि कंपनी में काम कर रहा है, किसी दुकान पे काम कर रहा है, कफील से स्पॉन्सर से हर महीने में कह रहा है कि मैं उम्रे के लिए जाना चाहता हूँ, और उसके कफील ने, उसके स्पॉन्सर ने उसको इसी महीने में मोहलत दी, कहा ठीक है जाओ उम्रा कर लो, आप चाहिए, आपका उम्रा दुरुस्त है, आप बिदअती नहीं है। क्यों? इसलिए कि आपका अकीदा ये नहीं है कि रजब के महीने में उम्रे के लिए जा रहे हैं, इस उम्रे का सवाब दूसरे महीनों की उम्रे से ज्यादा है। आपको इसी महीने में फुर्सत मिली, आपको इसी महीने में छुट्टी मिली, आपका उम्रा दुरुस्त है। लेकिन एतकाद और फिक्र और सोच ये ना हो कि रजब के महीने में जो उम्रा किया जाए इस उम्रे का सवाब बनिस्बत दूसरे उम्रों से कहीं ज्यादा। इसी तरीके से इसी रजब के महीने में एक बिदअत जो और अंजाम दी जाती है, और ये बात जगहों पर अपने हिंदुस्तान के खास तौर से जुनूबी हिंद में ये चीजें पाई जा रही हैं, हो सकता है दीगर जगहों पर भी हमारे जो भाई पाकिस्तान से सस्ता है वहां भी ये चीज हो कि रजबी कूड़े करना है। आपके यहां भी ये चीज रजबी कूड़े करना, इमाम जाफर सादिक के नाम से ये कूड़े भरे जाते हैं और ये नजर व नियाज उनके नाम से किया जाता है, और इस सिलसिले में एक गढ़ा हुआ किस्सा पेश किया जाता है कि किसी जमाने में एक नुकरानी थी, मदीना का एक वजीर था, जो गढ़े हुए किस्से होते हैं वो ऐसे ही होते, किसी जमाने में एक वजीर था, एक नुकरानी थी, और यह है कि वो उसके यहाँ काम करती थी, और एक दिन जो है उस नुकरानी ने इमाम जाफर सादिक को ख्वाब में देखा कि वो कह रहे हैं कि मेरे नाम से तुम कूड़े भरो, और जो इस वाक्य की तस्दीक करेगा वो मालदार हो जाएगा, और जिस वाक्य को झुठलाएगा वो फकीर हो जाएगा, उसकी वजारत और उसकी तमाम चीजें खत्म हो जाएंगी। उस बूढ़ी औरत ने की, नुकरानी ने की, और यह है कि उसकी जो मालकन थी उसने इसकी तकजीब कर दी कि यह सब खुराफात है, इसकी कोई हकीकत नहीं है, उनकी वजारत, उनका मनसब खत्म हो गया और वो तबाह बर्बाद हो गए। तो ये है कि जो इंसान इमाम जाफर सादिक के नाम नजर नियाज करते हुए रजबी कूड़े भरता है, अल्लाह ताला उसकी तमाम मुराद पूरी फरमा देगा और गैब से उसको रिस्क मिलेगी। इसलिए बाज भाइयों ने पिछले साल यहां तक कहा कि मौलाना वो इंसान जो रिक्शा चलाता है उसके पास पैसे नहीं किस तरह से घर का गुजर बसर होता है, लेकिन कर्ज पे ले करके और ये रजबी कूड़े भरता है ताकि हम मालदारों की फेहरिस्त में शामिल हो जाए और हमारे घर के अंदर खुशहाली आ जाए। नजर व नियाज क्या है मेरे दोस्तों? नजर व नियाज ये इबादत है, और जब नजर व नियाज इबादत है तो इबादत किसके लिए होनी चाहिए? अल्लाह के लिए होनी चाहिए। अगर ये नजर व नियाज गैर अल्लाह के लिए की गई तो इसी का नाम शिर्क है। इंसान का वो अमल बर्बाद हो जाएगा, उसी हाल में उसकी मौत हो गई, उस शिर्क से उसने तौबा नहीं की, मेरे दोस्तों उसका मामला बड़ा ही भयंकर होगा, नारे जहन्नम में उसको चलना पड़ेगा। तो ये रजबी कूड़े जो भरे जाते हैं, और ये किस तारीख को किया जाता है? 22 रजब को, रजब की 22 तारीख को, आज रजब की 6 तारीख है। 22 रजब को जब आप देखेंगे तो 22 रजब को मुआविया बिन अबी सुफियान जो कातिबे वही थे, वही के लिखने वाले थे, उनकी वफात हुई। किस रजब को? 22 रजब को। तो शिया जो अहले सुन्नत के दुश्मन हैं, ये इन्होंने मुआविया बिन अबू सुफियान की वफात पर इन्होंने खुशी मनाई कि अच्छा हुआ कि मर गया इंसान, और खुशी मनाई। और ये चीज कैसे आम मुसलमानों में बेदार किया जाए, आम मुसलमानों में डाला जाए, तो उन्होंने एक किस्सा कटा रजबी कूड़े भरने का कि चलो तुम भी इस दिन खाने पीने बना करके और एक जश्न और खुशी मनाओ, और इस तरीके से तुम भी हमारे साथ मुआविया बिन अबी सुफियान जो कातिबे वही थे
उनकी वफात पर तुम भी बैसाख खुशी मनाओ। तो इस तरीके से उन्होंने ये किस्सा गढ़ा और गढ़ करके इस तरीके से पेश कर दिया कि आम मुसलमान कितने से मुसलमान हैं जो ये चीजें करते हैं और उनको खबर ही नहीं है कि असल चीज क्या है और क्या हो रहा है। जैसा कि आज देखिए कितने दुश्मनान इस्लाम हैं, कितनी चीजें हैं जो इस मीडिया के जरिए नशर की जा रही है कि इंसान उसको नेकी समझ के कर रहा है या यह एक फैशन समझ के कर रहा है कि नहीं। आप मीडिया को देखिए कि मीडिया कितनी चीजें ऐसी पेश करती है। बाजारों में आप देखिए आपको ऐसे जूते मिलेंगे कि नीचे अल्लाह लिखा हुआ है। आप मार्केट में जाइए अपनी नन्ही मुन्नी बच्ची के लिए कपड़ा लेने के लिए, अपने बेटे कपड़ा लेने के लिए, उस पर ये कुछ ऐसी इबारतें लिखी हुई होती हैं कि जो सिरकिया कलिमात है, या उस पर टाइगर की या किसी ऐसे जानवर की तस्वीर है कि आप उसको पहनने पर मजबूर हैं। तो ये चीजें क्या है कि जाहिर में वो चीजें बड़ी अच्छी पेश कर रहे हैं, मॉडल है, कहते नया मॉडल है, नए साल का है, तो पुराने लोग थे सब पहनते थे, अब ये चल रहा है। तो मीडिया इस तरीके से बहुत सी चीजों को हमारे दरमियान पेश कर रही है और हम उसको पहनने इस्तेमाल कर रहे हैं। हमें एहसास भी नहीं कि इस चीज का पहनना गलत है, इस चीज को नहीं पहनना चाहिए। तो इस तरीके से रजबी कूड़े जो भरे जाते हैं। और मेरे दोस्तों, इंसान को अल्लाह ताला ने अक्ल दिया है, अक्ल से नवाजा है कि गरीबी और अमीरी, फकीरी और मालदारी, ये किसके हाथ में है? अल्लाह ताला के हाथ में है। तो इस जुमंतशा वो दो जिलुमंतशा बेदिकल खैर इनका अला कुल शैइन कदीर। अल्लाह ताला तू जिसे चाहे इज्जत दे दे, जिसे चाहे जलील रुसवा कर दे, तेरे ही हाथ में तमाम किस्म की चीजें हैं और तू हर चीज पे कादिर है। तो गरीबी और अमीरी ये किसके हाथ में है? अल्लाह के हाथ में है। हम जाकर सादिक के नाम या किसी और के नाम पे जाकर के नजरों नियाज कर दें, वो हमारे नफा और नुकसान के बारे में। ईमान होना चाहिए मेरे दोस्तों, ईमान उमर का होना चाहिए। ईमान अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु जैसा होना चाहिए कि उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खाने काबा का तवाफ कर रहे थे, तवाफ करते ही हजरे अस्वद के पास उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पहुंचते हैं और कहते हैं इन्नी लआलमु अन्नक हजर ला तदुर वला तनफा लौला अन्नी रायतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युकब्बिलुका मा कब्बलतु। कि मुझे अच्छी तरीके से मालूम है कि ए हजरे अस्वद, तू पत्थर है, ला तदुर वला तनफा, ना तो नफा पहुंचा सकता है ना तो नुकसान पहुंचा सकता है। अगर मैं तुझे बोसा दे रहा हूं, तुझे चूम रहा हूं, तो इसलिए चूम रहा हूं कि मैंने हबीब मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुझे चूमते हुए देखा था, इसलिए उस रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की इत्तबा करते हुए चूम रहा हूं। तो ईमान हो तो ईमान अबू बकर और उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा जैसा। ये कूड़े भरने से, नजर नियाज करने से ये लोग नफा नुकसान के मालिक नहीं है। नफा नुकसान का मालिक सिर्फ और सिर्फ कौन है? अल्लाह ताला की ज़ात है। और इसीलिए सुनन तिर्मिज़ी की हदीथ इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा फरमाते हैं कि मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ गुलाम, इन्नी उअल्लिमुका कलिमात, इहफ़िज़िल्लाह यहफ़िज़ुक, इहफ़िज़िल्लाह तजिदहु तुजाहक, इज़ा सअलता फ़सअलिल्लाह, वइज़ा इस्तअनता फ़स्तईन बिल्लाह, वअलम अन्नल उम्मता लव इज्तमअत अला अन यन्फ़ऊका बिशैइन لم ينفوك بشيء إلا قد كتبه الله لك، وعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن يضروك بشيء لم يضروك بشيء إلا قد كتبه الله عليك. رفعة الأخلاق وجفة الصحف. سنن ترمذي کی حدیث، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن عباس رضی اللہ عنہما کو توحید کا درس دیا. کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سواری پہ سوار تھا. अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि ए गुलाम, ए बच्चे, मैं तुम्हें चंद बातें सिखलाना चाहता हूँ। इहफ़िज़िल्लाह यहफ़िज़ुक, अल्लाह के अहकाम की, अल्लाह के फरामीन की हिफाजत करो, अल्लाह ताला तुम्हारी हिफाजत करेगा। इहफ़िज़िल्लाह तजिदहु तुजाहक, अल्लाह ताला के कवानीन पे अमल करोगे, अल्लाह ताला के फरामीन को बजा लाओगे, तजिदहु तुजाहक, अल्लाह ताला को तुम अपने सामने पाओगे, अल्लाह ताला की मदद सामने आओगे। जब मांगना हो तो मांगो सिर्फ अल्लाह ताला से मांगो, और सुन लो, अगर पूरी कायनात एक तरफ हो जाए
और तुमको नफा पहुंचाना चाहे, अगर अल्लाह ताला ने तुम्हारी तकदीर में नफा नहीं लिख रखा है तो वो लोग तुम्हें नफा नहीं पहुंचा सकते। और अगर पूरी कायनात एक तरफ हो जाए, पूरी कायनात एक तरफ हो जाए और ये चाहे कि तुम्हें नुकसान पहुंचा दे, अगर अल्लाह ताला ने तुम्हारी तकदीर में नुकसान नहीं लिखा है तो ये लोग जरा बराबर तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचा सकते। तो ये ईमान होना चाहिए, ये अखीरा होना चाहिए कि नफा और नुकसान का अख्तियार किसको है, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह को है। मजारों और खानकाहों पर जा करके पीरों और वलियों के नाम पर नजराने पेश करके, या इस माह रजब में जाफर सादिक के नाम कूड़े भर करके, और यह है कि नफा की उम्मीद रखी जाए, मालदारी की उम्मीद रखी जाए कि नजराने पेश करने से इंसान के घर में खुशहाली आ जाएगी, रिस्क की खुशहाली हो जाएगी, ये मेरे दोस्तों ये शिर्क है जिससे इंसान को बचना चाहिए। इसी तरीके से रजब की बिदात में से एक बिदात ये भी है कि अल-इहतिफाल बिलैलतिल इस्राए वल मेराज, शबे मेराज में एक खास किस्म का जश्न मनाना। आमतौर से अपने मुल्कों में, चाहे वो हमारा मुल्क हिंदुस्तान हो, पाकिस्तान हो, बांग्लादेश हो और बहुत से दीगर ममालिक कि जहां पर रजब की 27वीं रात को कहा जाता है ये इसरा और मेराज की रात है, जश्न मेराज मनाया जाता है। कहीं जश्न ईद मिलादुन नबी है, कहीं शबे बरात है, कहीं शबे मेराज है। तो रजब की 27वीं रात को क्या कहा जाता है अपने यहां, शबे मेराज। क्या लोगों का तस्वूर है, कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मेराज कराई गई थी, बैतुल मक़दिस गए और सातों आसमान की सैर कराई गई, यही रात रजब की 27वीं रात थी। मेरे दोस्तों, मेरे दीनी भाइयों, कुतुबे हदीस को जब आप उठा करके देखेंगे तो शेखुल इस्लाम ने तैमिया रहमहुल्ला, शेखुल इबाद रहमहुल्ला और इसी तरीके इमाम शौकानी रहमहुल्ला और दीगर उलमा का ये कहना है कि रजब, इसरा और मेराज किस तारीख को कराई गई, इस सिलसिले में मुअर्रखीन का काफी इख्तलाफ है और इस सिलसिले में कम से कम दसियों अकवाल नकल किए गए हैं। और दूसरी चीज ये है कि मुमकिन है कि इस रात के मख्फी और पोशीदा होने में कि किसी महीने की तायिन के इख्तलाफ है और महीने की तायिन से कहीं ज्यादा तारीख की तायिन में इख्तलाफ मुअर्रखीन के यहाँ है। इब्न बाज रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि शायद अल्लाह ताला की हिकमत इसमें रही हो कि लोग आगे चल करके इस रात में किसी खास किस्म का जश्न न मना लिया। और जिस इंसान को इसरा और मेराज कराई गई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज कराई गई, वो ज्यादा हक रखते थे कि उस रात में जश्न मनाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज कराई गई और मेराज की रात में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौन सा तोहफा मिला था, रोजे का कि हज का, बेदार है माशाल्लाह, हज नमाज का तोहफा मेराज की रात में मिला। और ये नमाज हिजरत से कितने साल पहले फर्ज हुई, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सन 13 नबूवत में आपने मक्का से मदीना हिजरत की थी, लेकिन नबूवत मिलने के 13 साल पूरे हो गए तो आपने हिजरत की। और नमाज का फर्ज हुई थी जी 10 साल, नहीं नहीं हिजरत से 2 साल या 3 साल, हिजरत से सन 11। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शबे मेराज के बाद कितने साल जिंदा रहे, 10, 2, 12, कितने साल, 12 या 13 साल जिंदा रहे। और इस 12-13 साल में हर साल रजब का महीना आया, 12 बार रजब का महीना आया, लेकिन आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर जो किताबें लिखी गई हैं या कुतुब हदीस सिहा सित्ता जो मौजूद है, आप उनको पढ़ डालिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में
कहीं आपको ये चीज नहीं मिलेगी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रजब की 27वीं रात को सबे मेराज मनाया, उस रात में किसी खास किस्म की इबादत का अहतमाम किया या उस रात को आपने सफेदारी की। तो जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये चीज नहीं की और अगर आज ये चीज की जा रही है तो ये चीज सुन्नत है या बिदअत है? बिदअत है। आज के हम जैसे मुसलमानों से कहीं ज्यादा सहाबे इकराम अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करने वाले थे नहीं थे? तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हु ग़ज़वे उहुद के मौके पर तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हु अपने सीने को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खड़े हो जाते हैं और कहते हैं नहरी दून नहरी, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारा सीना आपके सीने के सामने है, तीर आए काफिरों की तो मेरे सीने में चुभे लेकिन मुझे गवारा नहीं कि मेरे होते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ पहुंचे। वो सहाबी जो अपने जान और माल की बाजी लगाने वाले थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आराम की खातिर, दिलो जान से मोहब्बत करने वाले थे लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल फरमा जाने के बाद जब उन सहाबे किराम ने ताबईन ने तबा ताबईन ने जश्न मेराज नहीं मनाया और आज अगर ये चीजें की जा रही हैं तो ये सुन्नत कहेंगे या बिदअत कहेंगे? जाहिर सी बात है इसी का नाम बिदअत है और एक मोमिन को बिदअत से बचना चाहिए। क्यों? बिदअत का बड़ा नुकसान क्या है कि इन्नल्लाह तौबत अन साहिब बिदअ हत्ता यजा बिदअतहु। दुनिया के अंदर बिदअत का नुकसान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में यह है कि अल्लाह तबारक ताला एक बिदअती की तौबा उस वक्त तक नहीं कबूल फरमाता है जब तक कि वो बिदअत का काम छोड़ न दे। बिदअत का काम छोड़ेंगे आप तौबा इस्तिगफार करेंगे आपकी तौबा अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल होगी। अगर एक इंसान बिदअत कर रहा है, बिदअत करते ही उस इंसान की मौत हो गई, मेरे दोस्तों कुतुब हदीस को आप आगे पढ़िए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हौज़े कौसर पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होंगे, उम्मती आएंगे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मतियों को गुर्रा मुहज्जरीन मिन आसार वुज़ू वुज़ू के निशानात से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मतियों को पहचान लेंगे। ये हाथ धुलते हैं, ये चेहरा धुलते हैं, ये पैर धुलते हैं, ये आज़ाए वुज़ू चमक रहे होंगे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहचान लेंगे, कहेंगे उम्मती उम्मती मेरी उम्मत के लोग उस नाजुक मौके पर आपको जवाब क्या मिलेगा? इन्नका ला तदरी मा अहदसु बादक, ऐ नबी तुझे ये नहीं मालूम कि तेरे दुनिया से रुस्सत हो जाने के बाद इन्होंने दीन के अंदर कौन कौन सी नई चीजें ईजाद कर ली थी। दीन का दिवालिया कर दिया था तेरे साफ सफाफ दीन को जो छोड़ करके तू दुनिया से आए थे, इन्होंने उस दीन को दागदार कर दिया था, उस साफ सुथरे दीन को इन्होंने बिदतों से भर दिया था, इन्होंने बिदतें ईजाद कर ली थी। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनेंगे तो कहेंगे सुहकन सुहकन लिमन गैर बादी, ऐसे लोगों को जरा दूर हटा दो कि जिन्होंने मेरे बाद मेरे दीन के अंदर बिदतों को ईजाद कर लिया, मेरे दीन का दिवाला कर दिया, मेरे दीन के अंदर चेंजिंग कर दी, ऐसे लोगों को उनसे दूर हटा दो। वो कौसर जिसके बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि माउहु अशद्दु बयादन मिनल लबन वाहला मिनल असल, कि वो कौसर जिसका पानी ये क्या होगा, ये दूध से ज्यादा सफेद होगा, शहद से ज्यादा मीठा होगा, एक बार जो इंसान पी लेगा दोबारा प्यास की शिद्दत महसूस नहीं करेगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक से वो इंसान हौज़े कौसर से महरूम हो जाएगा, धुतकार दिया जाएगा, धका दिया जाएगा कि ये बिदअती इंसान था, ये बिदअती इंसान था। ये वो बिदअत है जो इस माह रजब में अंजाम दी जाती है, जिसका जिक्र मैंने इजमाली तौर पर आपके सामने किया कि जिस बिदअत के बारे में सुफियान सौरी रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि अल बिदअतु अहब इला शैतान मिन अल मासिया लअन्न अल मासिया युताब मिनहा व अन्न अल बिदअत ला युताब मिनहा। सुफियान सौरी रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि बिदअत का जो काम होता है ये शैतान को मासियत और नाफरमानी से ज्यादा महबूब होता है। एक इंसान चोरी करे, दूसरा जना करे, तीसरा शराब पिए,
चौथा झूठ बोले, गीबत करे, ये सब काम क्या है? मासियत के अल्लाह की नाफरमानी के हैं। और दूसरा इंसान जो जश्न मेराज बना रहा है, तीसरा इंसान जो रजबी कूड़े भर रहा है, चौथा इंसान जो रजबी उम्रे कर रहा है, ये सब चीजें क्या है? ये बिदअत के काम है। तो शैतान को चोरी करने से, जना करने से, शराब पीने से ये बिदअत का काम ज्यादा पसंदीदा है, उसको ज्यादा महबूब है। क्यों ज्यादा महबूब है? इसलिए कि एक इंसान जो चोरी करता है, जना करता है, शराब पीता है, झूठ बोलता है, गीबत करता है, चुगलखोरी करता है, खयानत करता है, ये चीजें कर रहा है, ये नाफरमानी का काम है। मुमकिन है कि किसी दिन उसको इस गलत काम के करने से तौबा की तौफीक मिल जाए। पीछे ऐसी मजलिसों में हाजिर हो, जुमा के खुतबे में हाजिर हो, ईदेन के खुतबे होते वहां हाजिर हो, कोई ऐसी मजलिस हो, वाज नसीहत करने वाले हों, वो इंसान हाजिर हो, सुन करके वो इंसान उस गुनाह से तौबा कर सकता है। ये तो वो बड़ा गुनाह है, अगर इसी हाल में मर जाऊं तो हमारा ठिकाना जहन्नम होगा। वो इन गुनाहों से तौबा कर सकता है, तौफीक मिल सकती है। लेकिन एक वो इंसान जो बिदअत का काम कर रहा हो, उसे बिदअत के काम से तौबा की तौफीक कम मिलती है। क्यों? इसलिए कि वो इंसान वो काम जो कर रहा है वो नेकी और सवाब समझ के कर रहा है, तो उससे तौबा थोड़ा ना करेगा। आप समझा डालिए, बैठ जाइए, लेकिन हलक से उसके नीचे बाद नहीं उतरने वाले, क्या कहेगा? हमारे बाप दादा और हमारे घर वाले, हमारे खानदान वाले, हमारे गांव वाले तो सब यही करते चले आ रहे हैं। अरे बदनसीब इंसान, तू सोच जब कब्र में दफना दिया जाएगा, मुनकर नकीर तेरे पास आएंगे, तुझको बिठाएंगे, तुझसे जो सवाल करेंगे उन सवालों में से एक सवाल होगा उस नबी के बारे में, क्या कहते हो जो तुम्हारे अंदर भेजा गया था। दुनिया के अंदर तुमने अपनी जिंदगी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक गुजारी कि नहीं गुजारी, ये पूछा जाएगा या नहीं पूछा जाएगा? तुम्हारे खानदान के लोग, तुम्हारे घर के लोग, तुम्हारी सिटी के लोग, तुम्हारी कंट्री के लोग, तुम्हारे मुल्क के लोग किस तरह से, उनके बारे में नहीं पूछा जाएगा? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारी की नहीं, इस सिलसिले में सवाल किया जाएगा। तो एक इंसान को चाहिए कि इस दुनिया के अंदर रहते हुए इंसान सुन्नत रसूल की इत्तबा और पैरवी करे और बिदअतों से बचे। अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, इत्तबिउ वला तब्तदिउ फ़क़द कुफ़ितुम। इत्तबिउ सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करो, वला तब्तदिउ दीन के अंदर बिदअतों की इजाद मत करो, दीन के अंदर वो चीजें ना करो जिसके करने का अल्लाह के रसूल ने हुक्म नहीं दिया, जिसको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया, जिस काम के करने पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक नहीं, वो काम मत करो। फ़क़द कुफ़ितुम, सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा और पैरवी ये तुम्हारे लिए काफी है। आइए अखीर में एक वाकया सुनन दारवी का, जो हम लोग इबरत के लिए काफी है कि आज कितने लोग कहते हैं कि भाई इस काम के करने में क्या हर्ज है, शबे मेराज मनाने में उस रात में पूरी रात जागते हैं, मेराज के किस्से सुनते सुनाते हैं, पूरी रात नफल पढ़ते हैं, कुरान करीम की तलावत करते हैं, तो इससे तो जाहिर सी बात है कि नेक काम इस काम के करने में क्या हरज है, क्या मुश्किल है? बहुत मुश्किल है, कहते हैं लोग ना, क्या मुश्किल है भाई, कोई गलत काम तो नहीं कर रहे हैं, पूरी रात जाग रहे हैं, नफल पढ़ रहे हैं, कुरान पढ़ रहे हैं, शबे मेराज के किस्से सुन रहे हैं, इसमें क्या गलत काम है? सुनन दारवी की वो हदीस जिसमें है कि अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु ने एक मस्जिद के अंदर देखा कि चंद लोग ये ग्रुप की शक्ल में बैठे हैं, ग्रुप बना हुआ है और हर ग्रुप में एक इंसान है जो कहता है कि सौ बार अल्लाह अकबर, लोग जो और हैं कंकरियों में अल्लाह अकबर, दूसरे ग्रुप में कहता सौ बार सुभान अल्लाह, तो लोग सौ बार सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, तीसरे सौ बार अल्हम्दुलिल्लाह, लोग अल्हम्दुलिल्लाह, कंकरियों पर गिन रहे हैं। अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु सहाबी रसूल हैं, ये देखते हैं तो कहते हैं कि मैंने एक अजीब चीज़ देखी, लेकिन जाहिर में क्या है, अच्छी लग रही थी, तो उन्होंने कुछ नकीर नहीं की, वो सीधे किसके पास आए? अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु के पास आए। तवाज़ो देखिए, खाकसारी देखिए, इसलिए कि उन्होंने नकीर नहीं की, हाँ जाहिर में देखने में तो अच्छी चीज़ दिख रही है, लेकिन उनको डाउट है कि सही है गलत है, किसके पास है? उससे ज्यादा जानने वाले जो सहाबी थे अब्दुल्लाह बिन मसूद, और उनसे इस मामले को जिक्र किया
तो अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ने कहा कि तुमने उन लोगों को ये क्यों नहीं कहा कि तुम लोग अपनी गुनाहों को गिनो और मैं गारंटी लेता हूं कि अल्लाह ताला तुम्हारी नेकियों को जाया नहीं करेगा, तुम अपने गुनाहों को गिनो। अलमहिम अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला के साथ अब्दुल्लाह इब्ने मसूद गए और जब वहां पहुंचे और देखा कि लोग ग्रुप बना करके बैठे हैं, मस्जिद में बैठे हैं, इधर कंकरियों पे सुभान अल्लाह, इधर अल्लाह अकबर, इधर अल्हम्दुलिल्लाह हो रहा है, तो अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला सारे रसूल है कहते हैं, मा अराकुम तसरऊ, तुम लोगों को क्या हो रहा है कि मैं देख रहा हूं कि तुम ये काम कर रहे हो। यानी अबू मूसा अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला के कहने का मतलब था कि आखिर ये तकबीर, तहमीद, तस्बीह, तहलील का ये नया अंदाज तुम लोगों ने कहां से अपना लिया, जबकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त में हम लोग ऐसा नहीं किया करते थे। तो लोगों ने क्या कहा, हसन नउद्दु बि तकबीर व तस्बीह व तहमीद। उन्होंने कहा कि ये कंकरियां हैं जिन कंकरियों पर हम सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह हु अकबर गिन रहे हैं और क्या कर रहे हैं। अबू मूसा अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सहाबी रसूल थे, कहते हैं मा असरा हलकतुकुम या उम्मत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हाउलाए सहाबत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मतवाजिदून व आनियत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लम तुक्सर व थियाबहु लम तुबला, अ अंतुम मुफ्तदिहि बाब दलाला, अ अंतुम अला मिल्लतिन हि अहदा मिन मिल्लत मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, قالوا يا ابا عبد الرحمن ما اردنا الا الخير قال كم من مريد للخير لم يصب। कहते हैं कि ऐ उम्मत मोहम्मद, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मतियो, तुम्हारी हलाकत जल्दी कैसे आ गई कि अभी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबे किराम मौजूद हैं आपके साथ, आपकी झुरमट में तालीम पाने वाले, आपकी जेर साया तरबियत पाने वाले सहाबे किराम मौजूद हैं, अभी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस बर्तन में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाते पीते थे वो बर्तन अभी टूटे नहीं है, जो कपड़े अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहनते थे वो कपड़े भी पोशीदा नहीं हुए हैं, ये तरीका तुम लोगों ने क्या इजाद कर लिया, ये गुमराही का दरवाजा तुमने कहां से खोल दिया, क्या तुम ये जो काम कर रहे हो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके से बहुत अच्छा है, या ये तुम लोग गुमराही का दरवाजा खोल बैठे हो, गुमराह हो गए हो। उन लोगों ने क्या कहा, मा अरदना इल्ला अलखैर, ऐ अब्दुर्रहमान, ऐ अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हम लोगों की नीयत क्या है, नेकी की थी, हम लोग नेकी कमाना चाहते थे, हम लोग नेकी कमाना चाहते थे, ये कंकरियों पर सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह अकबर जो गिन रहे थे, मकसद हमारा नेकी का हुसूल था, सवाब की गरज से हम लोग कर रहे थे। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, कम मिन मुरीदिन लिलखैर लम युसिब, कितने ऐसे लोग हैं जिनकी नीयत नेकी की होती है, इतने ऐसे काम करते हैं उनका मकसद होता है कि अल्लाह ताला उस पर इन्हें अजर देगा, सवाब देगा, लम युसिब, लेकिन उन्हें ये चीज हरगिज नहीं मिल सकती है। क्यों कहा मेरे दोस्तों, आप अंदाजा लगाइए इस वाकये में कि वो लोग कहां थे, बियर बार की दुकान पर नहीं थे, शराब की दुकान पर नहीं थे, मार्केट में नहीं थे, फिल्म हाल में नहीं थे, अहबुल बिलादी इलल्लाह मसाजिद, इस रुए जमीन पर सबसे बेहतर जगह क्या, अल्लाह ताला की मस्जिदें हैं, सबसे बेहतर जगह मस्जिद में मौजूद थे, ना तो गा रहे थे, ना म्यूजिक बजा रहे थे, ना डांस कर रहे थे, कुछ और नहीं कर क्या कर रहे थे, अल्लाह ताला की सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह अकबर, अल्लाह ताला की तस्बीह व तहलील, अल्लाह ताला की किबरियाई, बड़ाई और बुजुर्गी बयान कर रहे थे। लेकिन क्यों अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ने टोका, इसलिए कि ये तस्बीह तहलील का ये तरीका नया था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तरीका सहाबे किराम को नहीं बताया था, दीन के अंदर ये नई चीज इजाद की गई थी, इसलिए सहाबे रसूल ने टोका और उसको बिदअत करार दिया। आज कितने लोग हैं कहते हैं इसके करने में क्या हर्ज है, मैं पूरी रात शबे मेराज कुरान पढ़ रहे हैं, नफल पढ़ रहे हैं, मेराज के किस्से को सुन रहे हैं, नमाज पढ़ना गलत नहीं है, कुरान पढ़ना गलत नहीं है, लेकिन उस रात में खासतौर से जो नमाज पढ़ने का एहतमाम किया गया, कुरान पढ़ने का एहतमाम किया गया, मेराज के किस्से सुनने सुनाने का एहतमाम किया गया, ये चीज बिदअत हुई,
क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका सबूत नहीं था, आपने ये चीज़ें नहीं की थी। अल्लाह तबारक ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक ताला हम तमाम लोगों को जब तक हम इस दुनिया में रहें हमें सुन्नत की इत्तबा करते हुए जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा। कोई भी काम जिसे हम करना चाहें करने से पहले हम ये सोचें, हम ये देखें कि आया नबी अकरम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस अमल को सवाब समझ के किया है, इस अमल के करने का हुक्म दिया है, ये अमल आपके सामने किया गया हो, आपने खामोशी का इजहार किया हो, अगर ये चीज़ें साबित हैं तो उस चीज़ को हम सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करते हुए करें, और अगर वो चीज़ें साबित नहीं हैं तो लोगों की अक्सरियत मुझे धोखे में न डालेगा। आज कितने लोग कर रहे हैं, इतने लोग कर रहे हैं, पूरा का पूरा शहर, पूरा का पूरा गांव, पूरा का पूरा मोहल्ला ये चीज़ें कर रहा है, तो क्या ये चीज़ गलत, ये लोग गलत कर रहे हैं? मेरे दोस्तों, इस्लाम में अक्सरियत का एतबार नहीं है। वक़लीलुम मिन इबादिय शुकूर, अल्लाह ताला ने फरमाया मेरे थोड़े ही बंदे शुक्रगुजार हैं। और अगर अक्सरियत और अकलियत की बात ले ली जाए कि चाहे यहाँ या कहीं और, कि एक मौलवी साहब का स्टेज लगा दीजिए, स्टेज लगा दीजिए, एक मौलवी साहब आपको कुरान हदीस की बात सुना रहे हैं, और दूसरी तरफ सामने की स्टेज लगा दीजिए जिसमें कोई नाचने गाने वाला जो फिल्मी स्टार जो हीरो होते हैं वो आ जाए, कहाँ तादाद ज्यादा होगी? इधर तादाद ज्यादा होगी, यहाँ 10 होंगे वहाँ 1000 होंगे। हम उनके हैं, ये 10 में भी धीरे धीरे निकल जाए, मौलवी साहब अकेले बाकी बन जाए, तो आप क्या कहेंगे कि वो हीरो या फिल्मी स्टार या नाचने या गाने वाला वो हक पर है, उसकी तालीमात ठीक है? अक्सरियत उधर है और यहाँ पर अकलियत में लोग हैं, तो क्या है कि लोगों की अक्सरियत कितने लोग कर रहे हैं उनकी अक्सरियत हमें धोखे में न डाले। अल्लाह तबारक तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला हम तमाम लोगों को जब इस दुनिया में बाकी रख, हमें ईमान पर बाकी रख, हमें सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करते हुए जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा। तमाम किस्म की शिरकियात और बिदआत जो हमारे माहौल में राइज हैं, लोग कर रहे हैं, उन तमाम शिरकियात और बिदआत से, उन तमाम बातिल सनवात से बचने की तौफीक अता फरमा। इलाहा आलमीन तू ही हमें हर खैर की तौफीक देने वाला है, और इलाहा आलमीन तू ही हमें हर शर से हमें रोकने वाला है। इलाहा आलमीन हमें से जो लोग इस दुनिया में बीमार हों, इलाहा आलमीन हैं उस बीमारी से शिफा भी अता फरमा। हमारे जो भी मुसलमान भाई दुनिया के जिस भी खत्ते में, उनके ऊपर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं, इलाहा आलमीन उन मजलूमीन की मदद फरमा। इलाहा आलमीन हमारी सरकशियों की वजह से, किताब व सुन्नत की तालीमात से दूरी की बुनियाद पर, मासियत और नाफरमानी की बुनियाद पर हमारे ऊपर ऐसे जालिमों को मुसल्लत न फरमा जो तेरे अजाब से न डरें और हमारे ऊपर रहम न खाएं। अकूल कौली हाज़ा क़ौल वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन वआख़िरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।